हाय व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। आप सबको लैब टेस्ट्स गाइड में वेलकम। आज हम करेंगे एमसीक्यू नंबर 281 to 300। इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको न्यू अपडेट्स मिल सकें। टाइम ज़ाया किए बगैर हम चलते हैं वीडियो के अगले हिस्से में। एमसीक्यू नंबर 281, व्हेन यूजिंग एसिड एंड वाटर। ऑप्शन नंबर 1, एसिड इज स्लोली एडिड टू वाटर। ऑप्शन नंबर 2, वाटर इज स्लोली एडिड टू एसिड। ऑप्शन नंबर 3, वाटर एंड एसिड आर एडिड टूगेदर। ऑप्शन नंबर 4, इट मेक्स नो डिफरेंस हाउ दे आर एडिड। ऑप्शन नंबर 5, दे आर नेवर मिक्सड एज हीट इज प्रोड्यूस्ड। द करेक्ट आंसर इज 1, एसिड इज स्लोली एडिड टू वाटर। एमसीक्यू नंबर 282, Insidious hazards. Option number 1, include substances which react violently with each other. Option number 2, include aerosols, carcinogens, mutagens and radiation. Option number 3, are substances which injure by direct chemical action. Option number 4, are graded using TLV and TLVS TEL values. Option number 5, are always chemical in nature. The correct answer is number 2, include aerosols, carcinogens, mutagens and radiations. MCQ number 283, which test would not be performed on plasma or serum? Option number 1, lipoprotein electrophoresis. Option number 2, iron. Option number 2, bun. Option number 4, hemoglobin electrophoresis. Option number 5, electrolyte profile. The correct answer is number 4, hemoglobin electrophoresis. MCQ number 284. The function unit of kidney is the. Option number 1, renal cell. Option number 2, renal cortex. Option number 3, renal tubule. Option number 4, bladder. Option number 5, nephron. The correct answer is number 5, nephron. MCQ number 285. Pus cells or fat in urine would cause this color. Option number 1, red. Option number 2, yellow and brown. Option number 3, greenish blue. Option number 4, milky white. Option number 5, black. The correct answer is number 4, milky white. MCQ number 286. The endpoints of protein digestion are. Option number 1, glycerol. Option number 2, fatty acids. Option number 3, triglycerides. Option number 4, monosaccharides. Option number 5, amino acids. The correct answer is number 5, amino acids. MCQ number 287. Which statement is true regarding the use of reagent dipsticks? Option number 1, heat and moisture do not affect the reagent reactivity. Option number 2, timing of each reagent area is not necessary. Option number 3, reagent sticks are held vertically when reading. Option number 4, all reading sticks tests do specific gravity. Option number 5, reagent strips should be tested daily with control. The correct answer is number 5, reagent strips should be tested daily with control. MCQ number 288. A 1/8 dilution of urine is. Option number 1, 1 part water and 8 parts urine. Option number 2, 1 part urine and 8 parts water. Option number 3, 1 part urine and 7 parts water. Option number 4, 1 part water and 7 parts urine. Option number 5, 1 part water and 19 parts urine. The correct answer is number 3, 1 part urine and 7 parts water. MCQ number 289. Before performing an R&M on a specimen, the urine would be. Option number 1, filtered. Option number 2, brought to room temperature. Option number 3, centrifuged. Option number 4, well mixed. Option number 5, B and D. The correct answer is number 5, B and D. MCQ number 290. A backup test to confirm a positive protein in urine would be. Option number 1, ICTO test. Option number 2, SSA test. Option number 3, CLINE test.
ऑप्शन नंबर फोर TCA टेस्ट, ऑप्शन नंबर फाइव BND. द करेक्ट आंसर इज नंबर फाइव BND. MCQ नंबर 291. विच टेस्ट रिजल्ट वुड इंक्रीज इन अ यूरिन स्पेसिमन सिटिंग एट रूम टेम्परेचर फॉर 3 hours? ऑप्शन नंबर वन बिलीरुबिन, ऑप्शन नंबर टू नाइट्राइट, ऑप्शन नंबर थ्री ल्यूकोसाइट्स, ऑप्शन नंबर फोर यूरोबिलिनोजिन, ऑप्शन नंबर फाइव कीटोन्स. द करेक्ट आंसर इज नंबर टू नाइट्राइट. MCQ नंबर 292. वाटर फ्री ऑफ चार्ज पार्टिकल इज ऑप्शन नंबर वन डिस्टिल्ड, ऑप्शन नंबर टू रेडियो एक्टिव, ऑप्शन नंबर थ्री क्लोरिनेटेड, ऑप्शन नंबर फोर डीआयोनाइज्ड, ऑप्शन नंबर फाइव हैवी. द करेक्ट आंसर इज नंबर फोर डीआयोनाइज्ड. MCQ नंबर 293. आइडेंटिफाई द इनकरेक्ट स्टेप व्हेन यूजिंग अ सेरोलॉजिकल पिपेट. ऑप्शन नंबर वन द पिपेट टिप इज बिलो द लिक्विड सरफेस व्हेन फिलिंग, ऑप्शन नंबर टू रिलीजिंग द सेफ्टी बल्ब विदड्रॉ लिक्विड इन टू द पिपेट, ऑप्शन नंबर थ्री इट डिलीवर्स टोटल कैपेसिटी ऑफ मल्टीपल वॉल्यूम्स, ऑप्शन नंबर फोर इट इज़ हेल्ड वर्टिकली एंड अलाउड टू ड्रेन फ्रीली, ऑप्शन नंबर फाइव द लास्ट पोर्शन ऑफ द पिपेट कंटेंट्स इज डिस्कार्डेड इन अ सेपरेट कंटेनर. द करेक्ट आंसर इज नंबर फाइव द लास्ट पोर्शन ऑफ पिपेट कंटेंट्स इज डिस्कार्डेड इन अ सेपरेट कंटेनर. MCQ नंबर 294. एयर TC पिपेट इज ऑप्शन नंबर वन अलाउड टू ड्रेन फ्रीली, ऑप्शन नंबर टू मार्क विद डबल रिंग एट द माउथपीस, ऑप्शन नंबर थ्री यूज्ड फॉर टॉक्सिक क्रोइव लिक्विड्स, ऑप्शन नंबर फोर एम्पिटेड फोर्सिबली विद अ सेफ्टी बल्ब, ऑप्शन नंबर फाइव रिंस्ड आउट आफ्टर डिलीवरी. द करेक्ट आंसर इज नंबर फाइव रिंस्ड आउट आफ्टर डिलीवरी. MCQ नंबर 295. द डिस्ट्रक्शन ऑफ इरिथ्रोसाइट्स टू रिलीज हीमोग्लोबिन इज ऑप्शन नंबर वन हीमोरेज, ऑप्शन नंबर टू हीमोस्टेसिस, ऑप्शन नंबर थ्री इरिथ्रोपोलिसिस, ऑप्शन नंबर फोर हीमोलिसिस, ऑप्शन नंबर फाइव हाइपोक्सिया. द करेक्ट आंसर इज नंबर फोर हीमोलिसिस. MCQ नंबर 296. विच फैक्टर मे काज अ ब्लड स्मीयर टू बी टू थिन. ऑप्शन नंबर वन द एंगल ऑफ द स्प्रेडर इज टू हाई, ऑप्शन नंबर टू द एज ऑफ द स्प्रेडर इज क्रैक्ड, ऑप्शन नंबर थ्री द स्मीयर इज स्प्रेड टू स्लोली, ऑप्शन नंबर फोर द एंगल ऑफ द स्प्रेडर इज टू लो, ऑप्शन नंबर फाइव अ डर्टी स्प्रेडर इज यूज्ड. द करेक्ट आंसर इज नंबर फोर द एंगल ऑफ द स्प्रेडर इज टू लो. MCQ नंबर 297. The test measuring of the oxygen carrying capacity of RBCs is the option number 1 CBC, option number 2 HCT, option number 3 ESR, option number 4 HGB, option number 5 MCV. The correct answer is number 4 HGB. MCQ number 298. The mature neutrophil is called ऑप्शन नंबर वन ब्लास्ट सेल, ऑप्शन नंबर टू LE सेल, ऑप्शन नंबर थ्री बैंड सेल, ऑप्शन नंबर फोर रेटिक्यूलोसाइट, ऑप्शन नंबर फाइव पैक्ड सेल. द करेक्ट आंसर इज नंबर थ्री बैंड सेल. MCQ नंबर 299. द टेस्ट्स दैट काउंट्स द नंबर ऑफ इमेच्योर RBCs इज द ऑप्शन नंबर वन ऑस्मोटिक फ्रैगिलिटी टेस्ट, ऑप्शन नंबर टू डिफरेंशियल, ऑप्शन नंबर थ्री रेक्टिक्यूलोसाइट काउंट, ऑप्शन नंबर फोर RBC काउंट, ऑप्शन नंबर फाइव स्टेप सेल काउंट. द करेक्ट आंसर इज नंबर थ्री रेटिक्यूलोसाइट काउंट. MCQ नंबर 300. विच टेस्ट डज नॉट मोनिटर अ पेशेंट्स कोगुलेशन मैकेनिज्म. ऑप्शन नंबर वन PT, ऑप्शन नंबर टू ACTH, ऑप्शन नंबर थ्री APTT, ऑप्शन नंबर फोर FDP, ऑप्शन नंबर फाइव प्लेटलेट काउंट. द करेक्ट आंसर इज नंबर टू ACTH.
अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।